हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। आज क्लाउड किचन ओपन करते ही अल्हम्दुलिल्लाह बर्गर्स के ऑर्डर्स आ गए थे, तो हम लोगों ने स्टार्ट कर दिए थे प्रिपेयर करना। एंड उसके बाद सॉसेस की बॉटल्स भी ख़त्म हो गई थी, तो मेरी सिस्टर्स वगैरह ने सब कुछ फिल कर दिया। एंड उसके बाद पिज़्ज़ा वगैरह भी उसने बना लिया। पिज़्ज़ा यहाँ पे डन हो गया था। एंड उसके बाद बर्गर के भी ऑर्डर आना स्टार्ट हो गए थे और चिकन लोडेड फ्राइज़ के भी। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा फ्राइज़ को फ्राई कर लिए, तो फिर लोडेड फ्राइज़ के भी ऑर्डर आ गए और बर्गर के भी ऑर्डर्स अल्हम्दुलिल्लाह आते ही जा रहे थे। सो गाइज़, अगर आपको भी हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। अल्लाह हाफ़िज़।